हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल एंड ए पॉपुलर रैटलिंग नॉइज़ जो सभी लोग एक्सपीरियंस करते हैं। यहाँ पे कल मेरे को रात को एक रैटलिंग नॉइज़ सुनने को मिली बाइक के अंदर से जब मैं उसको राइड कर रहा था। सो एट 5000 RPM इट इज़ प्रोड्यूसिंग a noise and that noise is coming from the chamber below, I think somewhere around the radiator. So I guess radiator के पीछे कोई बोल्ट है जो कि आवाज़ कर रहा है या नीचे इंजन काउल की तरफ। आई एम नॉट वेरी श्योर अबाउट इट। सो आज हम इस बाइक को सर्विस सेंटर लेके जा रहे हैं इसको चेक करवाने की कि इसमें ये नॉइज़ क्यों आ रही है। सो जस्ट बिफोर आई टेक दिस टू द सर्विस सेंटर फॉर क्विक रिव्यू और फीडबैक ऑन दिस नॉइज़, आई एम गोइंग टू शो यू व्हाट दिस बाइक इज़ करंटली साउंडिंग लाइक। ओके, सो मैं बाइक को आपको स्टार्ट करके दिखाऊंगा और इसकी नॉइज़ सुनाऊंगा। जितनी कोशिश हो सकती है मैं इतना माइक पाइप लेके जाऊंगा बाइक के। एंड इफ़ यू कैन हियर द नॉइज़ प्लीज़ लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन। So guys, I can hear that noise very clearly. I'm not very sure if you can hear it on the mic or not, but ये noise है। So I guess यहाँ पे कोई नट या बोल्ट लूज़ है जिसकी वजह से साउंड आ रही है बाइक में से। We definitely need to get this checked. It could be an oil leak, it could be something else. Not very sure. I think it is a common problem. ये बहुत ही छोटी प्रॉब्लम है I believe, और ये easily fix हो जाएगी with just tightening up a little few nut and bolts around that corner. बट लेट्स सी सर्विस इंजीनियर्स का यहाँ क्या कहना है। बाइक डेफिनेटली वारंटी में है, सो हमारे को इतनी ज़्यादा कोई प्रॉब्लम तो आने नहीं वाली, बिकॉज बजाज की सर्विस एटलीस्ट दिल्ली में तो बहुत अच्छी है। सो लेट्स टेक दिस बाइक टू द सर्विस सेंटर नाउ। सो आ चुके हैं हम अपने सर्विस सेंटर में और ये लोग इंजन काउल के ऊपर से नट्स लूज़ करके इंजन काउल को पहले अलग कर रहे हैं। इंजन काउल को इन्होंने वापस लगा दिया है। रेडिएटर साइड से अब एक बार इंस्पेक्शन की जाएगी टू इंश्योर कि वहाँ कोई नट वगैरह तो लूज़ नहीं है। लेट्स सी आगे क्या होता है, देखते हैं। ऑलराइट गाइस, सो आई गेस लगता है कि प्रॉब्लम इसके इंजन काउल में ही थी। वहाँ पे कोई नट बोल्ट इसका शायद लूज़ था। बाकी हम सर्विस इंजीनियर से खुद ही पूछ लेते हैं कि एग्जैक्टली यहाँ प्रॉब्लम क्या थी। भाई आपके व्यूज़ क्या हैं यहाँ के अंदर, प्रॉब्लम क्या थी? बैली बैट लूज़ था, बैली फैन लूज़ था, बैली फोन। अच्छा, हाँ, इसके हिसाब से। सो आपने वो टाइट कर दिया तो उससे वो रिजॉल्व हो गया, इससे ओके हो गई गाड़ी। थैंक यू। सो आई गेस इशू हमारा रिजॉल्व है। सो जिन लोगों को ये रैटलिंग की नॉइज़ आ रही है बाइक के अंदर, आई गेस वो अपना इंजन काउल एक बार चेक करवा सकते हैं और वहाँ पे एक जो नट बोल्ट जो भी लूज़ है उसको टाइट करने से ये इशू मोस्ट बाइक्स में रिजॉल्व हो जाएगा। हाउएवर ये प्रॉब्लम शायद रेडिएटर की साइड में भी आती है लोगों को। सो इन फ्यूचर इफ़ यू फेस द सेम इशू इवन आफ्टर एडजस्टिंग द इंजन काउल, आई थिंक आपको एक बार रेडिएटर भी खुलवाने की ज़रूरत हो सकती है। हम इन इश्यूज़ पे आगे चल के फिर बात करेंगे। अगर कोई इशू मेरे को नोटिस में आता है तो आई विल डेफिनेटली रिपोर्ट इट एंड लेट यू गाइज नो ऑन माई नेक्स्ट वीडियो। Until then, I hope you enjoyed and you have a nice rest of the day.